मेरे दिले अजीज हमारे दोस्त भंडारी इलेक्ट्रॉनिक्स के मालिक भुवन भंडारी जी, और ये हमारे हेमंत पांगती जी, पांगती मोबाइल सेंटर के। और एक गाड़ी का आएगा शीशा फूटा हुआ, भाई साहब डोनेशन कर दो कोई, पिछले 10 सालों से टूटा हुआ है, आज तक बदला नहीं गया। अभी हम हैं इकोलॉज के वहाँ पे कौसानी। देखिए कितना विहंगम दृश्य, मनोरम दृश्य, बेहतरीन दृश्य, दृश्य ही दृश्य। ये बेस्टीन है। यहाँ क्यों रुके हैं? यहाँ नहीं हो। ब्लॉसम आगे ब्लॉसम ही है पक्का। हाँ हाँ, रूम बिकाऊ है। मैं अंदर में ये अभी हम घूम रहे हैं कौसानी की हसीन वादियों में, लुत्फ उठा रहे हैं। मैं हेमुदा डका लेते हुए जा रही है। एक बंदर नीचे 3 हाथ वाला।